आज डॉक्टर साकेत सनातन सीतोपलादी चूर्णा बनाएंगे। इसके लिए हम लेंगे 16 भाग मिश्री, 8 भाग वंशलोचन, 4 भाग पिपली, 2 भाग इलायची और 1 भाग दालचीनी। इसका रोग अधिकार राज यक्ष्मा है या श्वास रोग में भी लक्कर है। कास, कफ, जीवा की शून्यता, अरुचि, अल्पाग्नि को दूर करता है। सनातन विज्ञानम को फॉलो करिए यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर।